अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सैफ और आप देख रहे हैं हाउ टू यूज़ यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं आज आप दोस्तों को बताऊंगा कि आपके मोबाइल का ये वॉल्यूम डाउन या वॉल्यूम अप ख़राब हो जाए तो आप दोस्तों ने क्या करना है। एक ऐसा राज जो आपके मोबाइल के अंदर ही छुपा हुआ है, आज मैं आप दोस्तों को बताऊंगा कि आपका वॉल्यूम मोबाइल का ख़राब हो जाए तो आप दोस्तों ने वो कहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है और उसका तरीक़ाकार क्या है। आपका या किसी आपके दोस्त का ख़राब हो जाए तो उसको कैसा करना चाहिए। तो दोस्तों, मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप दोस्तों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, और जिन दोस्तों ने पहले से किया हुआ है उन दोस्तों का शुक्रिया। तो दोस्तों, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, और इस वीडियो को आप दोस्तों ने शेयर भी करना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके। तो दोस्तों, आप दोस्तों ने सबसे पहले अपने प्ले स्टोर में आ जाना है और यहाँ पर प्ले स्टोर को ओपन कर देना है। तो दोस्तों, ये वाली वो एप्लीकेशन है जिसकी मैं बात कर रहा था, वॉल्यूम नोटिफिकेशन। तो आप दोस्तों ने इसको इंस्टॉल कर लेना है। मैंने पहले से इंस्टॉल की हुई है, तो मैं जस्ट इसको ओपन करूँगा। इसकी 4.5 की रेटिंग है जो कि बहुत अच्छी है, और मैंने ख़ुद भी इसको यूज़ किया हुआ है। ये अच्छा वर्क करता है। तो आप दोस्तों ने इसको जस्ट ओपन करना है। बस ओपन करके आप दोस्तों ने होम स्क्रीन पे आ जाना है और कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। तो इसके बाद आप दोस्तों ने बस ऊपर से नीचे की तरफ ऐसे स्लाइड करना है, और यहाँ पर देखें ये 3 ऑप्शन आए हुए हैं। तो देखें दोस्तों, ये सबसे पहले वाला हमारा वॉल्यूम है, और ये दूसरे वाला हमारे मोबाइल का वॉल्यूम है। पहले वाला रिंगटोन का है, दूसरे वाला मोबाइल का है, और ये तीसरे वाला अलार्म का है। तो दोस्तों, चीज़ की आवाज़ ज़्यादा या कम करनी हो तो आप दोस्तों ने जस्ट इसके ऊपर ऐसे क्लिक करना है, और यहाँ से आप वॉल्यूम को अप या डाउन कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ से दोस्तों ऐसे इसको बढ़ा भी सकते हैं और ऐसे कम भी कर सकते हैं। ऐसे ये मोबाइल की है, तो आप दोस्तों ने इसके ऊपर ऐसे जस्ट क्लिक करना है और इसको भी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। और ये लास्ट वाला है हमारे अलार्म के लिए, तो इससे भी आप दोस्त आवाज़ ज़्यादा भी कर सकते हैं और कम भी कर सकते हैं। तो देखें दोस्तों, ये एक छोटी सी एप्लीकेशन है जो 1 MB की भी नहीं है पूरी, तो ये बहुत काम की चीज़ है। अगर आप दोस्तों के मोबाइल का वॉल्यूम ख़राब नहीं भी है तो इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि दूसरों तक पहुंच जाए और ज़्यादा से ज़्यादा ये काम आ सके किसी के। तो दोस्तों, मैं इस एप्लीकेशन का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। शुक्रिया दोस्तों।